A very good afternoon, viewers. We come to you from the city of Lucknow, the state of Uttar Pradesh. The wind is gusting, but which way is it blowing politically? We'll soon find out, because we are counting down, viewers, to the ultimate mood barometer, the mood of the nation survey. And we're going to be getting you the results very soon from the state of Uttar Pradesh. But kid you not, this is a survey that India trusts, the ultimate mood barometer. And we are going to begin with nothing else. And let's begin with a political cliche which still holds. The road to the national capital, the road to Delhi, passes from Lucknow. The state of Uttar Pradesh sends 80 MPs to the Lok Sabha. If elections were to happen today, viewers, which way will UP vote? But we're also counting down to our 10-hour non-stop coverage on the mood of the nation survey. We begin befittingly with the state of Uttar Pradesh. We are going to go region by region, state by state, and tell you exactly that if India voted today, where will India vote? Who will win the elections in 2024 as per the most awaited mood of the nation survey? From Uttar Pradesh, we'll be cutting across to Punjab, Haryana, Himachal. From there, we're going to go to Bihar, Odisha, West Bengal. From there, onwards to Mumbai, Maharashtra. And then southwards bound to Karnataka and all the other southern states. And we're going to be getting you the numbers, counting down region by region, building for you. And between 6 to 9 p.m. this evening, we will be revealing the national picture. If elections were to happen today, where does India stand as per the mood of the nation survey? And if you're going to watch this broadcast starting with Uttar Pradesh all the way down to 6 p.m., you can get your copies and your pencils there and keep stacking up the numbers. You'll practically figure out and find out on where India stands if elections were to happen in 2024. I'm going to take you quickly through what the methodology was. The India Today Mood of the Nation survey conducted by Sea Water. Well, it's one of the biggest surveys, not pre-poll, but we'll get you the mood, the methodology of it. The survey has been conducted between December 15th to January 28th, 35,801 respondents covering all Lok Sabha segments have been interviewed. Additional 1,13,081 interviews from regular tracker data analyzed. In totality, opinion of 1,49,092 respondents considered for the mood of the nation survey. We're going to get right down to it, but before that, I warmly welcome all of the residents of Lucknow who've taken the time to come out on a work day. Swagat hai aap logon ka. Bahut shukriya ki aapne waqt nikala aur aap hamare saath jude. I also will quickly introduce our guest to our viewers joining me from the Congress, Supriya Shrine, Chairperson, Social Media, Digital Platform and National Spokesperson, Congress, Vivek Silas, Spokesperson, Samajwadi Party, Rakesh Tripathi, Spokesperson, Bharatiya Janata Party from the BSP. We have Mr. M.H. Khan and we have our trusted bureau chief, Kumar Abhishek, who's going to tell us if the numbers match up to what his boots on ground seem to suggest. So, Kumar, kya lagta hai is baar? Pichle baar ke agar aankde hum dekhen aur is baar ke aankde aap dekhen, aapko kya lagta hai? Kahan khadi hai is baar? Bhajpa kya 370 paar ho paayegi? Agar ho paayegi, to UP se hi maximum 100% strike rate lena hoga. बिल्कुल, दावा तो बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि 80 में 80, लेकिन पिछले बार का जो अगर आप आंकड़ा देखें तो बीजेपी को 62 सीट आई थी, दो उनके सहयोगियों को आई थी, तो 64 आया था. 14 का देखें तो आज जो हमने आंकड़ा दिखाया पहले, उस आंकड़े के लगभग बराबर था. समाजवादी पार्टी को देखें तो 5 सीट उन्हें 14 में भी मिली, 5 सीट 19 में भी मिली, और इस बार का जो प्रेडिक्शन है वो अभी आने वाला है, तो मुझे लगता है कि उसके आसपास होना चाहिए. तो कुल मिलाकर के बहुत ज्यादा चेंज 2024 तक नहीं दिख रहा. और आप जितने भी मूड ऑफ द नेशन हम लोगों ने किए हैं, सर्वे किए हैं, वो लगभग उसकी तरफ ही इशारा करता रहा है. तो जैसे जैसे आंकड़े आएंगे प्रीति, वैसे वैसे बहुत सारी चीजें साफ होती जाएंगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी कितना गेन करती है, सपा कितना गेन करती है, इस पर नजर रखनी पड़ेगी. एंड वन मोर थिंग व्यूअर्स, आई विल टेल यू, बिकॉज़ देयर इज सो मच स्पेक्युलेशन गोइंग ऑन एज आरएलडी लेफ्ट द इंडिया अलायंस एंड वॉक्ड इनटू द एनडीए आफ्टर नीतीश कुमार. वेल, दिस सर्वे इन पर्टिकुलर फ्रॉम
from 15th of December to the 28th of January 2024 has been conducted with holding that the RLD is very much part of the India alliance. So how does the cards fall on that? We're going to tell you. But Tripathi ji, kya lag raha hai? Is bar lagta hai agar 370 भाजपा लाएगी और 400 पार एनडीए लाएगी तो आपको 100% स्ट्राइक रेट दिखाना पड़ेगा, 80 से 80 जानी चाहिए आपको। कि कई राज्य ऐसे हैं जहां भारतीय जनता पार्टी 100% सीटें जीतती है और इस बार उत्तर प्रदेश के बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने बिठाना है कि हम भी अन्य राज्यों की तरह 100% सीटें जीतेंगे। और उसका कारण है क्योंकि विपक्ष की जल गई है एकता की रस्सी, इसलिए भाजपा यूपी में जीतेगी 80 में 80। और जब ये कह रहे हैं तो इसके पीछे आधार है। भारतीय जनता पार्टी ने जो 64 सीटें पिछली बार अलायंस के साथ जीती थी ना, उसके बाद आजमगढ़ और रामपुर ये दो सीटें और हमने बाई इलेक्शन में जीतनी है, हमने अब 66 सीटें उत्तर प्रदेश में हो गई हैं। भारतीय जनता पार्टी ने जैसा जनता के साथ काम किया है, और आपका जो सर्वे है ना, ये सर्वे 22 जनवरी से ज्यादातर पहले का है, ज्यादा हिस्सा इसका जो सर्वे का है वो 22 जनवरी की पीक का है सर। नहीं, अगर उस पे मैक्सिमम आप, मुझे लगता है कि अब कांग्रेस के उस चरित्र को भी सबने देख लिया है जिसमें उन्होंने प्रभु रामलला के निमंत्रण को ठुकराया है, उत्तर प्रदेश यू नीड टू कन्वर्ट इन यूपी टू गिव अ फाइटिंग चांस टू द बीजेपी, फॉरगेट अबाउट 370, बट जस्ट टू बी इन द फाइट यू टू कन्वर्ट यूपी, डोंट यू थिंक सो? मुझे लगता है यहाँ पर बैठ के लच्छेदार बातें करना और थोड़ी बहुत शेरो शायरी कर लेना एक चीज है, आप धरातल पर आके असलियत देख लीजिए। और क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश की बेटी हूँ, उत्तर प्रदेश से संबंध रखती हूँ, उत्तर प्रदेश मेरी जन्मभूमि और कर्मभूमि, मैं दो चार चीजें उत्तर प्रदेश के बारे में ही बता देती हूँ। उसका कोई अगर आकलन करना चाहे या उसको अगर कोई गलत साबित करना चाहे तो मुझे बता देगा। 2.5% बेरोजगारी से कम इस सरकार को मिली थी जब 2017 में सरकार में आए थे। गलत झूठ बीच में मत बोलिए, आपके बीच में नहीं, झूठ बोलेंगे ना आप तो बीच में बोलना दीजिए, फिर मैं जरूर आपके पास अगर आप बीच में बोलेंगे तो फिर आइंदा से बोलने नहीं दूंगी, तो बीच में मत बोलिए। नहीं नहीं, आप बोलने से नहीं रोक पाएंगे, आप दिखाइए, आप नहीं रोक पाएंगे बोलने से, ये धमकाइए मत, धमकाइए मत लखनऊ में। चलिए चलिए एक बार एकदम, नहीं वोट अरोगेंस नहीं होता है त्रिपाठी जी, तो चलिए बोलने दीजिए। अरोगेंस के साथ बोलेंगे तो जवाब ऐसे ही मिलेगा। नहीं, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, इन्होंने आपको नहीं टोका, आपने मत टोकिए। मुझे फर्जी तालियों से ना कोई डरा सकता है और ना सच बोलने से मुझे कोई, और गालियों से भी हमें कोई डरा नहीं सकता, या गालियों से भी कोई डरा नहीं सकता। कौन गालियां दिया किसको, किसी ने गाली नहीं दी आपकी पार्टी? जब आपको एक टिकट दे दे तब मैदान में आकर बोलिएगा, चुप रहिए। चलिए अच्छा एक बात बताइए कि यूपी में बेरोजगारी की दर 7.5% है, आपका आंकड़ा है, आपके बजट में ही आंकड़ा है, अपने घर से आंकड़ा लेके नहीं आई हूँ। आज की तारीख में कानून व्यवस्था इस तरह से चरमरा चुकी है कि थानों के बाहर आकर लोग आत्महत्या कर रहे हैं, आत्मदाह कर रहे हैं। 2 वाक्य 72 घंटे में सामने आए। इन सब बातों को छोड़ दीजिए, आज का युवा क्या चाहता है? फर्जी तालियां आप बटवाते रहिए, सीना ठोकते रहिए, युवा चाहता है रोजगार, और रोजगार के नाम पर आप कहते हैं पकौड़े तल लो। पकौड़ा तलने का जो 100 रुपए का तेल था उसको आप 220 पर ले आए हैं, और 400 की गैस को आप 1000 पर ले आए, तो यहां पर मेरा आपका जब वक्त आएगा आप बोलिएगा, जब आपका वक्त आएगा आप बोलिएगा। देखिए एक सेकंड, देखिए अगर आपको, अगर आपको यहाँ पे बैठकर आपको बोलना है आप चले जाइए, आप चले जाइए यहाँ पे जो, नहीं आप चले जाइए, एक मिनट, आप चले जाइए सर। अगर आपको ऑडियंस में बैठकर जो लोग गेस्ट पे, जो गेस्ट स्टेज पर बोल रहे हैं, आप उठकर चले जाइए, आप उठकर चले जाइए। देखिए आप हट जाइए प्लीज। प्रीति जी मैं एक बात यहाँ बोलना चाहती हूँ, अगर ये डिबेट पैनलिस्ट के बीच में होगा तो ये डिबेट आगे होगा, अगर यहाँ पे गुर्जरगिरी होगी ये डिबेट बिल्कुल नहीं होगा। मैं समाजवादी के प्रति, गुंडागर्दी यहाँ नहीं चल सकती है। गुंडागर्दी चलने लोग ना आए। अरे चलने दीजिए भाई, गुंडागर्दी अपने पार्टी के दफ्तर में लड़के को। प्लीज अलाउ द अदर पैनलिस्ट ऑल्सो टू स्टेप इन। आई एम गोना कट अक्रॉस टू द समाजवादी पार्टी। मिस्टर सिलास, कैन यू टेल मी वेयर इज द आरएलडी? इज इट इन योर अलायंस, और हैज इट वर्कड आउट?
As far as I think, Mr. Jayant Chaudhary is definitely a very seasoned politician. He knows the pulse of Uttar Pradesh very well. And in Western Uttar Pradesh, he has a good hold. And he has been a strong ally and a faithful ally of the Samajwadi Party since a long time. Mr. Silas, if he decides to walk out of India and NDA, you will still say the same things about him, because that is what is practically on the card, sir. RLD is no longer with you anymore. As of now, nothing has been said. Said anything about it. So Supriya, you're actually waiting for a tweet from your own ally? Because I know he's with the alliance. Of course. I know you'll be very trigger happy for him to jump. And I also want to say Why would I be trigger happy? No, I'm saying the rest of the media. I'll say one thing here, Preeti, and I think this needs to be said here. It's very easy to sit on judgment here and have some people applause. The reality is that 95% of ED cases, 121 cases, aap political logo ke khilaaf kar rahe hain. All right, okay. Tripathi ji, ab chup ho ke baithe hain, aapko bolne diya hai. Tripathi ji, bolne se main zara Baspa ke paas jaungi. Before I get to the numbers. Nahi, dekhi, pehle to ek jhoot bola inhone, kaha beruzgari. Aap lagataar jhoot bolne se, Supriya, please don't. Main janta hu na, isi liye puch raha hu. Please don't interject. No. Okay, you know what I'm going to do is, no, Mr. Nate, don't interrupt. Do not interrupt. I'll have to call आंकड़े छोड़िए. जो आंकड़े जरूरी है इस वक्त बताने के, वो आपके आंकड़े भी नहीं मानेंगे. हम उसका अभी वो आपके आंकड़े भी नहीं मानेंगे. त्रिपाठी जी, आप प्लीज अभी वो आपके आंकड़े भी नहीं मानेंगे. बोलने तो दीजिए. पर खान साहब, अगर आप आएंगे, बसपा पिछली बार आपने, आपका वोट ट्रांसफर हुआ नहीं सपा को, इस बार आपको क्या लगता है बसपा का क्या लगेगा? इस बार आपको क्या लगता है कितना वोट शेयर, कितना सीट शेयर? देखिए, अकेले लड़ाई लड़ रहे हैं, एटलीस्ट ऑन पेपर तो अकेले ही लड़ रहे हैं. सपोर्ट पीछे से कौन कर रहा है पता नहीं. नहीं, पिछली बार 10 सीटें बसपा जीती थी जी, और फिर बीच में बाई इलेक्शंस भी हुए हैं. जैसे आजमगढ़ का बाई इलेक्शन हुआ है तो उसमें 39% हमको वोट मिला है. और जो 370 की बात हो रही है, 370 भारतीय जनता पार्टी पाएगी इसकी चर्चा हो रही है. और सर्वे ये कह रहा है, और सर्वे तो को मैं झूठा मानता हूँ. आप बताइए यहाँ उत्तर प्रदेश में कितनी सीटें हैं? सर्वे तो बताए नहीं आपने, पहले ही झुठला दिया. हाँ, मैंने बताया. आपने बताया इसके पहले भी बताया आपने. देखिए सुनिए, उत्तर प्रदेश में जितनी सीटें हैं मिला लीजिए, कितने कम ज्यादा बढ़ रही है इनकी सीटें. बिहार में कितनी सीटें ज्यादा बढ़ रही है इनकी, राजस्थान में कितनी सीटें ज्यादा बढ़ रही है, सब जगह तो इनका सीटें फुल है. 70 बढ़ेंगी कहाँ से? 70 कहाँ से लाएंगे? अच्छा, चलिए, ओके. 70 लाएंगे कहाँ? चलिए आंकड़ों पे आते हैं बिफोर कोई और आंकड़े आगे दीजिए जाए. लेट्स क्विकली कट अक्रॉस टू द नंबर्स दैट वी हैव बीन वेटिंग फॉर वेयर द स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश इज कंसर्न्ड. व्यूअर्स, लेट्स क्विकली बिगिन विद द वोट शेयर प्रोजेक्शन बाय सी वोटर मूड ऑफ द नेशन सर्वे एंड द क्यूमुलेटिव अलायंस वोट शेयर इज व्हाट वी आर गोइंग टू बी गिविंग आउट नेक्स्ट. Projected 2024 for the NDA alliance, the vote share is 52%, viewers, 52%. It's up 1% from 2019, where the India alliance is concerned. The projection is 36%, which is down 9%, which was 45% in 2019. Where others are concerned, and there is the BSP which will come in, it stands at 12%. Which is up by 8% from 2019. But mind you, in 2019, the BSP, the RLD, the Samajwadi Party had fought this election together. And I'm going to bring in Kumar Abhishek to dwell into that. But before I get into Kumar, let's break it down. Let's break these figures down in terms of what the party vote share is. So from NDA, let's break it down. Apna Dal and the Bharatiya Janata Party. The Bharatiya Janata Party will get 50% of the vote share where Uttar Pradesh is concerned. Apna Dal, ally of BJP, stands at 2%. Congress maintains at 6%. 2019, Congress was at 6%. Samajwadi Party at 30%. Earlier on, Samajwadi Party was at 39% in 2019, but there's a catch in that because that also had the BSP and the RLD vote share in this.
the RLD vote share is also counted because we don't know where the RLD is going, or at least when the survey took place from the 15th, I repeat, of December to the 28th of January. At that point of time, RLD was well within the India Alliance. Well, it still is on paper. We don't know what's to happen. The others' vote share, of course, like I told you, stands at 12. So cumulatively, the NDA, Kumar Abhishek, 52%, India at 36%, others standing at 12%. Compare it to 2019, Kumar Abhishek. Preeti, देखिए ये जो इस बार का projection आ रहा है vote share का, ये पिछली बार से ज्यादा है, 19 से ज्यादा है. भाजपा को तो exactly वही है, 50-50. थोड़ा सा ज्यादा है. मतलब 0.5% मान लीजिए. लेकिन सीटें अगर हम अभी आने वाले वक्त में दिखाएंगे जब, तो सीटों में हो सकता है कि इजाफा ज्यादा दिखाई दे. मेरा कहना है कि ये जो इस अभी जो हम प्रोजेक्शन दिखा रहे हैं वोट शेयर का, इसमें बीजेपी और अपना दल ये दो दिख रहे हैं, लेकिन बीजेपी के साथ अलाइज बढ़े हैं. आप देखेंगे तो ओम प्रकाश राजभर भी आ गए हैं, और आरएलडी का जो मामला चल रहा है, पता नहीं ये कहां तक आकर के रुकेगा. इसी तरीके से संजय निषाद है. तो कुल मिलाकर के ये जो सर्वे है, सर्वे में जो भी एक्युमुलेटिव अभी हमें वोट शेयर दिखाई दे रहा है, वो मोर और लेस पिछले चुनाव जैसा ही है. लेकिन सपा और बसपा एक साथ लड़ी थी तो उनके सीट्स पे बहुत ज्यादा असर पड़ा था, और इस बार बसपा अलग है, समाजवादी पार्टी कांग्रेस एक साथ जा रही है जी. तो जो वोट जो वोट शेयर सीट में तब्दील होगा, इसमें भी बड़ा असर दिखाई देगा. I just want to tell our viewers, in 2019, you've got the figures right now where each alliance and the political party stand. But I'll take you back to 2019. 2019, the BSP, which fought with the Samajwadi Party and the RLD, had a 19.43% vote share. The Samajwadi Party at 18.11% vote share. The RLD then stood at 1.6% vote share. Primarily, the reason why that happened, viewers, is that the vote transferred from the Samajwadi Party to the BSP, but not vice versa. And right now, this time around, the BSP, let's do a micro dive in that data. In others, the figure that you see of 12%, 8.4% of that 12% is the BSP. So the BSP has come down from 19.43% to 8.4%, but understandably, because the vote transfer had taken place the last time from the Samajwadi Party. So just a micro data there. I'll bring in the Samajwadi Party spokesperson. Mr. Silas, you're not doing so badly if you look at it. You've practically held what you had in 2019. I can just say at the moment that what we did in 2019, we'll be far ahead than that. If you see, we are sitting right now in Lucknow, and you started your comment with we have a gusty wind, and definitely the gusty wind is blowing towards the India alliance. That is what I say. Gusty wind is only giving me a bad hair day. No, I don't know which side of the alliance I'll just tell you one thing. Moving towards. If you sit here and see around you, see the development. Can you show me just one work with the Bharatiya Janata Party has done right here? You cannot show. Mr. Tripathi is sitting here. I challenge him to show just one work. We can see the JPNIC. We can see the riverfront. We can see the Lohia Park. All have been made by the Samajwadi Party. If Mr. Tripathi can show me one work right here, I'll come to... Tripathi ji, bataiye. I challenge him, ma'am. Ek cheez gina dijiye jahan par aapko ye 50% vote share aapne earn kiya hai. Dekhi, yehi sare drishya dekh karke to janta ne yahan par vidhayak aur sansad Bharatiya Janata Party ka chuna hai. Maine kaam ke liye pucha tha. Maine kaam pucha tha. Tripathi ji, kaam pucha tha. Sab mein kitna bhari bhrishtachar kiya hai, ye janta ne देखा है. देखिए, मैं एक बात बहुत विनम्रता के साथ कहूंगा, ये लखनऊ की जनता है जो अपना काम छोड़कर के वर्किंग डे पे आ जाई है, और इस जनता के प्रति अगर किसी प्रकार की अभद्र टिप्पणी की जाएगी तो हम स्वीकार नहीं करेंगे. जिस तरह से अभी कहा गया कि ये गुंडा जनता है, ये स्वीकार नहीं किया जाएगा. आप राहुल और सोनिया जमानत पर है, राहुल और सोनिया जमानत पर है, उनको अपराधी नहीं कहेंगे, लेकिन आप जनता को गुंडा कहने लगेंगे, ये स्वीकार नहीं किया जाएगा. ये अच्छी बात नहीं. देखिए, चलिए, ये टिप्पणी आप नॉर्मल डिबेट के लिए छोड़ लीजिएगा, क्योंकि इस बार आंकड़ों को देख लेते हैं. आंकड़े एक चीज और बता रहे हैं. त्रिपाठी साहब बता रहे हैं कि अगर आपको यहाँ पर छक्का मारना है, 100% स्ट्राइक क्लिक लाना है, तो 50% नहीं चलेगा, उसके ऊपर लाना होगा. देखिए, 50% से ज्यादा पाने का मतलब ही होता है कि हमारी सीट जीत रहे हैं. अगर हर सीट पर 50% हम पा रहे हैं, तो इसका मतलब सारी सीटें हम जीत रहे हैं. बताई नहीं, हमें पूरा विश्वास. हमें तो सामने सीट बताई नहीं. आप तो मैं परसेंटेज के आधार पर ही कह रहा हूँ. केवल भारतीय जनता पार्टी है जो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, बाकी सारे राजनीतिक दल आपको गिरते हुए दिखाई दे रहे हैं. कांग्रेस अपना वोट परसेंटेज गिर रहा है, सपा का वोट परसेंटेज नहीं. कांग्रेस का नहीं गिर रहा है. कांग्रेस कहाँ गिर रहा है, बता रही. अरे मैं आपको दिखा रही हूँ, कांग्रेस अलायंस के साथ. नहीं नहीं नहीं, बिना अलायंस के इस बार कांग्रेस 6%. सर, अरे एक भी सीट. अरे आप हमें कैसे झुठ रहा. मैं आपको डेटा बता रही हूँ, आप मुझे बोल रहे हैं मैं गलत बोल रही हूँ. तो आपका सच्ची कहूंगा. मैं बता रही हूँ, झुठलाने का काम तो ये करेंगे. नहीं नहीं नहीं, देखिए, कांग्रेस 6% पे थी,
2019 में 2024 में एटलीस्ट मूड ऑफ द नेशन पोल प्रोजेक्ट कर रहा है सुप्रिया दैट यू आर स्टैंडिंग स्टिल एट 6% दैट इज डिस्पाइट रियली नॉट कैंपेनिंग मच वेयर द स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश इज कंसर्न झूठ और सच की बात करी जा रही है आई स्पीक इन हिंदी बिकॉज दिस इज प्राइमरली अ हिंदी ऑडियंस एवरीबॉडी एल्स इज स्पीकिंग इन हिंदी व्हाई शुड आई स्पीक इन इंग्लिश आई थिंक द ऑडियंस अंडरस्टैंड्स हिंदी बेटर या लेट मी स्पीक इन हिंदी बट इट्स एन इंग्लिश चैनल आई विल स्पीक इन इंग्लिश आई विल इंटरमीडिएटली कम इन आई एम बाइलिंगुअल सो आई कैन स्पीक इन बोथ प्लीज डू यू हैव टू कट मी दैट आई थिंक मैं तीन सवाल यहाँ पर उठाना चाहती हूँ आप सबके अकाउंट में 15 लाख आ गए 2 करोड़ बेरोजगार मिल गया नहीं मिला असलियत ये है कि यहाँ पर बैठकर जबानी जमा खर्च करना एक बात है असलियत ये है कि यहाँ पर बैठकर गुर्गागिरी करना एक बात है असलियत ये है कि यहाँ पर बैठकर आपने राहुल जी और सोनिया जी का नाम लिया असलियत ये है कि इस देश के गृह मंत्री को तड़ीपार घोषित किया गया था असलियत ये है कि यहाँ के प्रधानमंत्री पर एक केस चला तो यहाँ पर बैठकर मेरे सामने जबानी जमा खर्च once again I will come back खुलने लगेगी अपने खिलाफ मुकदमे सदन में असलियत है I will come back. I will come back. All right, Mr. Nate, please allow me, ma'am. Mr. Nate, allow me. I'm going to come back right now to the projection of party projections. Let's go to party projections right now. Let's go to party projections. All right, okay. In terms of party projections, once again, देखिए. For later. Chaliye, let's move to party projections. The BJP right now stands at 50% vote share. BJP projected at 50%, Apna Dal projected at 2%, Congress 6%, Samajwadi Party at 30%, others at 12%, and the micro data in that is 8%. Khan Saab, bolna chahenge kuch isme? 8% रह गया है आपका वोट शेयर जो 19 था 2019 में यू हैव कम डाउन फ्रॉम 2019 टू 2024 टू 8% नहीं ये इसको हम मानते नहीं देखिए हमने आपको बताया ना कि बाई इलेक्शन हुआ था आजमगढ़ में उसमें हमको 39% वोट मिला था तो आज लास्ट का जो वोट होगा उसको गिना जाएगा कि पीछे का गिना जाएगा आप एक स्मॉल कॉन्स्टिट्यूएंसी का वोट शेयर आप मैक्रो कर रहे हैं स्मॉल कॉन्स्टिट्यूएंसी सर आपको भी पता है जो डायनामिक है जो डेमोग्राफी है उस कॉन्स्टिट्यूएंसी की यूपी से बहुत अलग है यहाँ पे चर्चा हो रही थी कौन किसने काम किया अभी वो सारा साहब कह रहे थे कि वो अंबेडकर पार्क हमने बनवाया अंबेडकर पार्क कब इन्होंने बनवाया लोहिया पार्क बताया अंबेडकर पार्क ये देखिए भगवान की मूर्ति देखिए एक मिनट किसको अगर इंटरप्ट करना है यहाँ से प्लीज चले जाइए आप निकल जाइए यहाँ से ये आपके लिए स्टेज नहीं है निकल जाइए सुनिए सर देखिए ये भगवान की मूर्ति बनवाई गई है किसने बनवाई है बहन कुमारी मायावती जी ने आप बैठी हैं जहाँ पे ये बहन कुमारी मायावती जी ने बनवाया है डेवलपमेंट का काम अगर किसी ने किया है आप 10 नंबर तो वोट क्यों नहीं पड़ रहा है वोट नहीं पड़ रहा है बहन मायावती जी को वोट क्यों नहीं पड़ रहा है जनता की मर्जी है जनता की मर्जी है हमको काम करना हम काम करते रहेंगे हम किसी को तरफ देखेंगे नहीं दाएं बाएं नहीं देखेंगे हम अपना जो लक्ष्य हमारा है हम उसी लक्ष्य पे चलेंगे और काम करके दिखाएंगे चलिए चलिए ओके कुमार अभिषेक यू वांट टू कम इन क्योंकि एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम कुमार इफ वी लुक एट इट डेफिनेटली द बीजेपी हैड टू गो बियॉन्ड 50% टू गेट अ 100% स्ट्राइक रेट और टू रीच एनी वे क्लोजर टू दैट प्रोवर्बियल फिगर ऑफ 370 बिल्कुल 370 का जो आंकड़ा प्रधानमंत्री ने रखा है ये बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है बीजेपी के कार्यकर्ताओं के लिए 370 बहुत ही बड़ा आंकड़ा उन्होंने बीजेपी के लिए दे दिया और सवाल भी उठ रहे हैं कि आखिर आप एडिशनल ये सीटें कहां से लाओगे लेकिन 50% प्लस 49% से कुछ ज्यादा बीजेपी को पहले आ चुका है और इस बार भी जो हम अपना प्रोजेक्शन दिखा रहे हैं वो 50+ दिखा रहा है तो बीजेपी को एक बहुत साइजेबल नंबर में सीट मिलने वाली है ये तो हमारे आंकड़े से बिल्कुल साफ है अगर आप समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी प्लस का आंकड़ा देखें तो 2022 का चुनाव हुआ है उसके आसपास पहुंचता हुआ दिख रहा है 30% के आसपास समाजवादी पार्टी का वोट है और 6% अगर हम उसमें जोड़ लेते हैं कांग्रेस पार्टी का तो 36% के आसपास का वोट आ रहा है प्रीति तो जो
22 का आंकड़ा है वोट परसेंट का, उसमें बीजेपी अप हो रही है, हालांकि विधानसभा से जोड़े तो तकरीबन 8% ज्यादा हो रही है, लेकिन पार्लियामेंट से कुछ फीसदी का अंतर है। और एक्चुअली अगर देखें कुमार, 50% 2019 में और 50% वोट शेयर अभी है भाजपा का, बिल्कुल तो ज्यादा कुछ इंक्रीज नहीं है, उतना ही बरकरार है विधानसभा को ना देखें। लेकिन आपको देखना पड़ेगा ना फिर, जो गठबंधन थे वो सपा और बसपा का था और उसका फायदा उस गठबंधन को मिला और इन लोगों ने 16 सीटें जीती थी, और इस बार दोनों अलग अलग हैं। जब दो बड़े वोट शेयर वाली पार्टियां बिल्कुल अलग अलग होकर अलहदा लड़ेंगी, पर इनका तो वोट शेयर बचा ही नहीं है, इनका कहां, ये तो 8% पर आ गए। आप कह देने से थोड़ी होता है, फील्ड में हम कह रहे हैं, सर्वे कह रहा है, हम रहते हैं, सर्वे कह रहे हैं, नहीं उनके कहने से सब सर्वे कह रहा है, सर्वे सर्वे तो झूठा होता है, सर्वे झूठा होता है आपका, पर इसमें सर्वे झूठा, चलिए पर इसमें सुप्रिया श्रीनेड, आई वांट टू ब्रिंग यू इन ऑन दिस, इफ द आरएलडी, लेट्स से यू से दैट जयंत चौधरी इज वेरी मच विद इन योर फोर, बट इफ द आरएलडी डज वर्क आउट, शुडंट द इंडिया अलायंस एक्चुअली लुक एट ब्रिंगिंग इन मायावती, बिकॉज 8% वोट शेयर कुड आल्सो, शी माइट नॉट विन अ सिंगल सीट बट शी कैन इंपैक्ट 10। एज फार एज बहन मायावती इज कंसर्नड, आई थिंक इट्स रियली अप टू हर व्हाट शी वुड वांट टू डू, देयर इज अ स्पोक्सपर्सन फ्रॉम द बीएसपी, यू शुड आस्क हिम व्हाई शी। चलिए आप इधर बात करिए सर, आप इधर बात करिए, इधर बात करिए, चलिए यही सवाल मैं आपसे पूछ लेती हूँ। इन्होंने मुझसे पूछा आप क्यों नहीं आते हमारे साथ, मैंने कहा वो तो वो बताएंगे, हम कैसे बताएंगे आप क्यों नहीं आ रहे हमारे साथ, तो वेलकम है ये एनी गिवन डे ऑफ द वीक, चलिए आप तो वेलकम है, आप जा क्यों नहीं रहे हैं इनके साथ, बुला कौन अभी तो ये इन्होंने साफ न्योता दिया है, साफ न्योता दिया है, बुला कौन रहा, यहाँ यहाँ टीवी डिबेट में बुलाने से कुछ होता थोड़ी है, आप बुलाना चाहती है बुलाइए, इसका जवाब मैं दे देता हूं, दैट्स द प्रॉब्लम विद, एक सेकंड सर, कितना रोमांचक हो रहा है यहाँ पे, न्योता दिया जा रहा है, ये कह रहे हैं बुला कौन रहा है, सो यू नो इट कम्स डाउन टू सुप्रिया श्रीनेत, द फैक्ट दैट यू हैवंट फॉलोड अप ऑन अ पॉसिबल एलाय व्हिच कुड लुक, आई एग्री विद हिम ऑन वन थिंग, टीवी डिबेट में बैठकर थोड़ी आप अलायंस का फैसला करते हैं, टीवी डिबेट में थोड़ी बैठकर आप करते हैं कौन किसके साथ आएगा, द रियलिटी इज दैट देयर इज मैथमेटिक्स एंड देन देयर इज केमिस्ट्री ऑन द ग्राउंड, फॉर ऑल यू नो इफ यू ऑल कम टुगेदर इट मे बी एडवांटेज बीजेपी, सो आई डोंट थिंक वी शुड गो इन दैट डायरेक्शन, आई वांट टू से वन थिंग हाउएवर, एंड आई थिंक दैट वन थिंग नीड्स टू बी सेड इज, if behan mayawati is very serious about admoning the bjp then she needs to think about her political cards which okay. I don't think she's party ji bolna cha rahe hain, then I'm going to go into a quick break and get you the seat share next, because this is just the vote share and it can give a very very strange picture, but when it comes down to the seat share is different, party ji boliye, dekhi priti ji isko pradhanmantri ji ne ghamandiya gathbandhan yun hi nahi kaha tha, इतना घमंड है इन सब में आपस में कि परस्पर संवाद तक नहीं कर पाते हैं, और जब अलायंस करना था ना तब राहुल जी के प्रोजेक्शन के लिए उनकी एक यात्रा प्लान कर दी गई, और जहां जहां चरण पड़े राहुल के तहत बंटाधार हुआ, जैसे जैसे यात्रा प्रारंभ हुई एक एक करके अलायंस लगातार छूटते जा रहे हैं। अरे भाई मायावती जी से बात कर लेते, पहले भी की थी आपने बात, आप बात करने में एक चीज बताइए, ये तो घमंडियां हैं पर 370 400 पार घमंडियां नहीं है क्या? नहीं नहीं, देखिए 370 आपने पहले ही तय कर लिया है कि जनता कहां जाएगी, 370 हम कह रहे हैं क्योंकि 370 हमने हटाई है, इस देश को हमने मजबूत करने का काम किया है, इसलिए कह रहे हैं 10 seconds, the right of response is as simple, मेरी माँ को मैं अम्मा कहती हूँ, आप मम्मी कहती हैं, कोई माँ कहता है कोई मैया कहता है, अगर इंडिया को आप घमंडिया कह सकते हैं तो आपसे ज्यादा बत्तर और गली चलिए okay. दूसरा कोई नहीं है, इंडिया हमारी सरजमी है, हमारी माँ है, हमारा कहने से नहीं होगा, इंडिया के नाम को आप करने वाले आपके घमंड अल्टीमेटली away from what the India Alliance is or what the NDA is, where does India stand? One thing we know, India trusts the mood of the nation survey, the most trusted barometer of if elections were to happen today, where will India go? The city of Lucknow, when once again, if political cliches could hold true, nothing would ring more than the fact that the road to Delhi comes in through Lucknow, Uttar Pradesh. Maximum number of MPs the state of UP sends to the Lok Sabha. But we're also counting down, and that's the big one, viewers, to the mood of the nation survey, the ultimate barometer to know where India stands on the eve of elections. If elections were to happen today, where will India stand? And where will the state
of Uttar Pradesh stand with its 80 seats. Before we get into our guests, once again, I want to quickly get in the figures there, viewers, where it comes down to the seat share. We gave you the vote share. It's time now to bring out the seat share of the entire alliance on the 80 seats. 72 for the NDA, 8 for the India Alliance, and the others nil. That's the big figure coming in from the Mood of the Nation survey, viewers. 72 seats for the NDA, 8 for India, others stand at nil. So it does seem that the BSP is registering a not. The NDA at 72, India Alliance stands at just 8. Now, what did it look like in 2019? 64 was where the NDA stood at, 16 was where India Alliance stood at. Is it anywhere close to the 100% strike rate that the BJP was hoping for to reach the 370 figure? Not quite, but it is a jump of 8, plus 8 from 2019 for the NDA. It's a fall of 8 for the India Alliance, and where the others were concerned, it's even keel from 2019 to where it's the figure stands now. Kumar Abhishek, aapko isme fir le aati hu, kyunki वोट शेयर के परे अगर हम इसको देखें, 72 अलायंस जो एनडीए का है, 8 जो इंडिया अलायंस है, अदर्स जीरो. तो बसपा 8% वोट शेयर के साथ जीरो है, कोई सीट नहीं है. इंडिया अलायंस के पास जो समाजवादी पार्टी, इसमें आरएलडी भी है अभी, और जो इंडिया अलायंस है उसमें 8 है, और जो एनडीए है उसमें 72. बिल्कुल प्रीति, अगर देखें 2019 की तुलना में तो सीटों में लगभग 50% का जंप है, यानी कि 16 सीटें समाजवादी पार्टी और अलायंस अगर जीती थी तो इस बार वो 8 सीटें ही जीत रही है. 8 सीटें फिर बीजेपी प्लस के खाते में जा रही हैं. लेकिन थोड़ा सा एक आंकड़ा अगर हम इसमें और ऐड कर दें, वो 2014 का, तो 14 में बीजेपी अलायंस के पास 73 थी, 71 बीजेपी को था, 2 उनके अलायंस पार्टी को था. तो अगर आप 370 का आंकड़ा अगर आप रख रहे हैं और 2014 को मैच नहीं कर पा रहे हैं, लगभग आप उसके आसपास हैं, तो ये एक बड़ा फिगर है. इसमें सपा उतने पे ही है, सपा उतने पे ही, सपा 5 पे थी जी. इस बार भी सपा, हमें क्या पता 5 पर है, अभी तक हमने ब्रेक कप नहीं दिया है. पिछले बार मैं 14 की बात कर रहा हूँ, 19 की बात कर रहा हूँ. दोनों बार समाजवादी पार्टी 5-5 पर थी. पिछले बार जरूर बीएसपी ने जस्ट डबल 5 से दोगुना 10 पे आई थी, और इस बार 0 पर है. तो गठबंधन नहीं होने के की सूरत में क्या हश्र हो रहा है इस गठबंधन का, वो बड़ा बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है. खान साहब, पहले 10 से 0 जो वोट ट्रांसफर किया था सपा ने आपको, जो आपने नहीं दिया था, इस बार आपको खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, 0 आ रही है. प्रिसाइडिंग ऑफिसर आप हैं? सर, मैं प्रिसाइडिंग ऑफिसर नहीं हूँ सर. मैं किसी चीज की साइन नहीं करूंगी. जो आंकड़े आ रहे हैं वो आपको बता रही हूँ. आप बता रही हो, आप चुनाव भी डिक्लेयर नहीं हुआ अभी सर, अभी आचार संहिता भी नहीं लगी है सर. सर्वे गलत है. सर्वे क्या है? तो फिर आप क्यों सर्वे क्यों गलत है? सर्वे पे नहीं आना चाहिए. सर्वे झूठा है. सर्वे झूठा है. सर्वे गलत है. गलत सर्वे पे नहीं आना चाहिए. हम नहीं आ रहे थे, जबरदस्ती बुलाया गया. अरे क्या बात कर रहे हैं, खुद जबरदस्ती बुलाया गया. नहीं, ये करना पड़ेगा. मैं नेशनल टीवी पे नहीं बोलना चाह रही थी. मैं चला जा रहा हूँ उठ करके. आप कहिए मैं जा रहा हूँ. नहीं, ऐसा नहीं. गलत इल्जाम मत लगाइए. नहीं, गलत इल्जाम मत लगाइए आप. अगर आप मानना है तो मानिए. बैठिए. चलिए, ये बसपा को पसंद नहीं आया कि जो हमारा सर्वे उसने 0 दिखाया. आपको पसंद आ रहा है? आप तो 80 पे 80 बोल रहे थे. नहीं, हम मानते हैं कि आपके सर्वे में भी और थोड़ी गुंजाइश है. भारतीय जनता पार्टी अभी इसमें 80 के 80 जीतेगी, हमें इसको लेकर के पूरा विश्वास है. बीजेपी का जो इंटरनल सर्वे है, इंटरनल सर्वे में आज 78 सीटें भारतीय जनता पार्टी को कंफर्टेबल, आसानी से बड़े मार्जिन के साथ हम जीतते हुए देख रहे हैं. 2 सीटें ऐसे हैं जिन पर भारतीय जनता पार्टी बहुत पर्याप्त परिश्रम कर रही है. हमें विश्वास है कि उन 2 सीटों पर भी भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, और हम पूरे विश्वास के साथ कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी का उत्तर प्रदेश में खाता नहीं खुलने देंगे हम. चलिए, कांग्रेस पार्टी की बाद में बात करते हैं. आपका तो खाता खुल रहा है, इस बार लग रहा है बेहतर करेंगे 2019 से. देखिए, भारतीय जनता पार्टी के जो स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने अभी उपचुनाव की बात की थी. आजमगढ़ का नाम लिया था, रामपुर का भी नाम लिया था उन्होंने, लेकिन वो भूल गए कि किस तरह से मैनपुरी में समाजवादी पार्टी 3 लाख वोटों से जीत के आई. अभी घोसी में उपचुनाव हुआ, ये उपचुनाव की बात करते हैं, उसी में फरियाल है. किस तरह से घोसी में मुख्यमंत्री जी से लेके और आप डिप्टी सीएम से लेके सारा भारतीय जनता पार्टी का महकमा वहां लगा हुआ था. 57% वोट लेके समाजवादी पार्टी ने वो उपचुनाव 43,000 वोट से भारतीय जनता पार्टी को हराया था. क्या बात कर रहे हैं,
उसी हिसाब से अगर देख लें तो कहीं से इनकी सरकार बढ़ती नजर नहीं आ रही है, उसी पे बात कर लीजिए। Supriya Srinivas, you know, to bring you in on this, the fact is, you know, what's quite tragic in all of this is we're actually debating ke 100% BJP ne convert kiya ke nahi kiya. Ultimately, what about the Congress? You're still standing at 8 with your alliance. Let me answer your tragic question first. It's a fact. Let me answer your tragic question first. बहुत कॉन्फिडेंट है, 100 में 100 आ रहे हैं, तो 38 लोगों का भानुमति का पिटारा कुनबा क्यों जोड़ रहे हैं भाई, जिसमें से 22 के पास एक भी सांसद नहीं है, और कुछ ऐसी पार्टियां जिन्होंने आज तक चुनाव ही नहीं लड़ा है। अरे इतने कॉन्फिडेंट है तो काहे ईडी को अपना फ्रंटल बनाए घूम रहे हैं, काहे इनकम टैक्स को भेज रहे हैं, काहे लोगों को तोड़ रहे हैं, इतने कॉन्फिडेंट है तो सीना ठोक के चुनाव लड़िए। टाइम आउट, okay, let's go in, let's now immediately deep dive into the micro data of the seat share which has been projected by the Mood of the Nation survey, and in that viewers, the BJP stands at 70-70. Earlier on in 2019, the BJP was 62. It's a jump of 8 seats. 70 projected for the Bharatiya Janata Party. Ally Apna Dal sticks to its 2. It had won 2 in 2019. Apna Dal sticks to 2. The Congress once again left with just 1 in 2019. It was Rae Bareli this time also. The only seat projected for the Congress is Rae Bareli, and 1 out of 80. The Samajwadi Party, in its alliance with the BSP, stood at 15, though it had only 5, as Kumar Abhishek was also pointing out. 10 was BSP, is now 7. So it's a loss of 8 for the Samajwadi Party, but a jump of 2 as an individual party is concerned. Others are 0, where the BSP is concerned, of course, not taken too kindly by our BSP spokesperson. But having said that, Kumar, I'll get you in. A jump of 8 for the Bharatiya Janata Party. Apna Dal sticks to 272, making it the India NDA alliance. Where India is concerned, 7 to the Samajwadi Party. Congress still stuck with just 1 of 80. बिल्कुल, देखिए जो बीएसपी के पास सीटें थी, 10 सीटें थी, और बीएसपी को तभी लगभग 19% वोट मिले थे, और इस बार 10 से 11% वोट कम दिखा रहे हैं हमारा जो मूड ऑफ द नेशन है उसमें, और सीटें बिल्कुल जीरो हैं। जो तो 10 सीटें बिल्कुल जीरो दिखा रहे हैं इस वक्त बीएसपी को, 7 सीटें उसमें से आप देख लें तो 5 से बढ़ के 7 हो रही है समाजवादी पार्टी प्लस, और पूरा का पूरा वोट शेयर के साथ अगर देखें तो वो बीजेपी को जाता दिख रहा है, वोट शेयर नहीं लेकिन सीटें बीजेपी को पूरी की पूरी जाती दिख रही हैं। तो अपना जो ये मूड ऑफ द नेशन है, ये उस तरफ ही इशारा कर रहा है कि अगर आप 50% से ऊपर जा रहे हैं तो बीजेपी एक बार फिर 2014 के आंकड़े के आसपास पहुंच रही है। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि वो अगर आप 370 बीजेपी खुद के लिए प्रोजेक्ट कर रही है तो ये आंकड़ा कम है, ये आंकड़ा कम है अगर 370 बीजेपी जाना चाहती है। बिल्कुल, इसलिए कम है क्योंकि 14 में 73 थे आप जी, और अभी 72 पर आप आ रहे हैं, और अलाइज के साथ आप 73 थे, और आप अलाइज के साथ, तो आपको 2014 के नंबर चाहिए, अगर आप कम से कम 2014 के नंबर चाहिए। 80 के जो बात कह रहे हैं कि सभी राज्यों में आप 100%, बाकी हिंदी बेल्ट में आप कई राज्यों में लेकर के आए हैं, तो आप अगर इस स्ट्राइक से उत्तर प्रदेश में नहीं आएंगे तो 370 कैसे आएंगे जी। Supriya Srinivas, I'll bring you in on this. You know, we were talking about what's tragic. What's also tragic, Supriya Srinivas, because you're talking about unemployment, you're talking about corruption, you're talking about ED, but it's getting no traction on ground. You're getting one as per projection. No, that's not true at all. That's not true at all. A, firstly, I don't sit here and sit on judgment on your survey. I do believe that there is a sense of fear and people are not speaking their minds, but when they do, they speak on the ballot. I am not going to sit here and cast judgment on your survey. I have my doubts about it. But the reality is, कि जो 10 लाख वोट 5 राज्यों में हमें ज्यादा मिले वो बेरोजगारों के वोट थे ना, वो गरीबों के वोट थे, वो पिछड़े वर्ग के वोट थे, वो महिलाओं के वोट थे, वो उस आत्मदाह के लोगों के वोट थे जिनको यूपी में करना पड़ रहा है। आप मुझे सिंपल सी एक बात बता दीजिए और उसके बाद मैं चुप हो जाऊंगी। 2-3 लड़के IIT BHU में जाकर एक जघन्य अपराध करते हैं, रेप करते हैं, और वो भाजपा की आईटी सेल के मेंबर पाए जाते हैं, और भाजपा यहाँ पर नारी सम्मान की बात करेगी, क्या बात करते हैं आप? चुप हो जाइए भैया के, नहीं आप, आपने बोला निर्भया का फंड यूपी में खत्म नहीं किया जाता है, यूपी में बात करते हैं
नारी सम्मान की, और नारी सम्मान का यह आलम है कि दो लड़के बीएचयू में 48 घंटे पहले एक डॉक्टर को बुलाते हैं, उसका न्यूड वीडियो बनाते हैं, उनके लिए बुलडोजर नहीं चलता। चलिए चलिए, देखिए अब आरोप लगाए, ध्यानपूर्वक सुनिए, अब आप सुन लीजिए। देखिए, देश में एनसीआरबी का आंकड़ा कह रहा है कि देश में सबसे ज्यादा महिला अपराधों में सजा दिलाने के मामले में उत्तर प्रदेश नंबर वन है, जहाँ सबसे ज्यादा महिला अपराध में भी नंबर। बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, जब तक अशोक गहलोत मुख्यमंत्री थे राजस्थान नंबर वन था, लेकिन अब वहाँ सरकार आंकड़ों को छुपाना चाहती है। इन्होंने बीएचयू का उदाहरण दिया ना, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, अगर वो कांग्रेस की सरकार होती और हिम्मत न होती पुलिस आप डालती। आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, कोई हो, किसी जाति का हो, किसी मजहब का हो, किसी पार्टी का हो, अगर अपराध किया है तो जेल की सजा के पीछे जाना पड़ेगा। खान साहब, चलिए, ओके ओके, दरिंदे आपके लिए। लास्ट टाइम अराउंड खान साहब हैड गॉट अ बिट एंग्री, खान साहब हैड गॉट अ बिट एंग्री दैट द सर्वे हैज नॉट प्रोजेक्टेड एनीथिंग फॉर यू, बट अब लगता है कि जाना चाहिए अलायंस में या नहीं लगता। अरे बसपा को सुन लीजिए, नहीं ये तो चलिए, अरे बीएसपी को सुनिए ना जरा, लगता है जाना चाहिए। नहीं, जाना चाहिए, आना चाहिए अलग बात है, लेकिन सवाल इस बात का, नौकरी कहाँ है, महंगाई कितनी बढ़ा दी, हर नौजवान, मैं आपसे बताता हूँ, सुन लीजिए मेरी बात, मैं अयोध्या में था आज तक के चैनल पर, और वहाँ लड़का अपनी डिग्री दिखा रहा था कि एमबीए किया हूँ, और यहाँ पे जितने होटल हैं ये खड़े थे वहाँ पर वहाँ नहीं, नौकरी नहीं मिली। खान साहब शर्मनाक नहीं है, क्योंकि फिर वो लड़के जाकर बटन क्यों नहीं दबा रहे हैं बसपा या कांग्रेस का? दबाएंगे ना, दबाएंगे, चलिए अभी दबाएंगे। चलिए ओके, बिफोर वी गो इनटू उत्तराखंड, वन फाइनल कमेंट फ्रॉम द समाजवादी पार्टी स्पोक्स पर्सन, यू हैव कम टू 7 अप फ्रॉम 5, इट्स स्टिल नॉट गुड इनफ। No, not at all. I think I cannot insult you. This also includes the RLD, by the way. No, I cannot insult your survey. I cannot say anything about that. But let me tell you one thing, that the Samajwadi Party is going to do much, much, much better in Uttar Pradesh, because the people of Uttar Pradesh are with the Samajwadi Party. I told you the results of the by-election. One more thing I can say. We just talk about crime of women. A state where every 11th hour a woman is raped, and they are saying they are working for the empowerment of women. Shame of them. ये नारी सम्मान की बात करते हैं। Every 11th hour a woman is being raped in Uttar Pradesh. The state of Uttarakhand, viewers, the 5 seats of Uttarakhand. Let's move on to the vote share in Uttarakhand. The NDA, viewers, projected. Where Uttarakhand is concerned, the vote share at a 59%, whopping 59%, though it's a 2% less than 2019, but 59%. India stands at 32%, others stand at 9%. So where the vote share is concerned, Kumar Abhishek, it practically mirrors what happened in 2019, where the 5 seats in Uttarakhand come into question. प्रीति, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, 59 से 2% कम है, लेकिन अगर आप देखें तो सीट जो आएगा मुझे लगता है उसके आसपास उसकी वो आनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर हम वही, मैं बात कहता हूँ, आप 370 कह रहे हो वोट शेयर, वहां पर आपका कम हो जा रहा है, अगर आप उत्तर प्रदेश के लिहाज से देखें वोट शेयर बढ़ रहा है, लेकिन समाजवादी पार्टी की सीट यहाँ 5 से बढ़कर 7 होने वाली है, तो आखिर 370 का आंकड़ा आप कैसे छू रहे हो? ठीक है, वहां पे आप स्टेट छोटा है, सीटें कम है, 5 की 5, आप पिछली बार भी आपने लगभग पूरी सीटें जीती थी, और इस बार भी आप अगर इतने वोट परसेंट आ रहा है तो उसकी तरफ बढ़ रहे हो। धन्यवाद। लेट्स क्विकली आल्सो नाउ गिव द सीट शेयर, वी हैव गिवन यू द वोट शेयर, लेट्स मूव ऑन नाउ टू द सीट शेयर इन द स्टेट ऑफ उत्तराखंड ऑन 5 सीट्स। वेल, as per the mood of the nation survey, viewers, history is going to repeat itself. 2019 will be mirrored in 2024 as per the mood of the nation survey. It's going to be a sweep of 5 seats where the NDA is concerned. The India is going to come down to a knot. The BJP is going to take all 5 seats in the state of Uttar Pradesh. So, Tripathi ji, kam se kam जो उत्तराखंड है उसमें तो आप 100% स्ट्राइक रेट है, 5 की 5 जा रही है जैसी 2019 में गई थी। मैं अभी तो अभी जो वोटिंग परसेंटेज जो आपके सर्वे में आया है ना,
मुझे लगता है इसमें भी अभी इंक्रीज करेंगे। वोटिंग परसेंटेज अभी ये यूसीसी के पहले का है, अभी यूसीसी लागू हुआ है। जितने मुद्दे भारतीय जनता पार्टी ने छुए हैं, जो हमारे कमिटमेंट के इशू थे, उनको हमने पूरा करने का काम किया है, इसलिए जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है। जब उत्तराखंड का परिणाम आएगा तो ये परिणाम आपको बहुत अफर्मेटिव सकारात्मक तौर पर दिखाई पड़ेगा। जहां भारतीय जनता पार्टी अब सीटें चूंकि उत्तराखंड में 5 ही है, अगर 5 की जगह 50 होती तो 50 की 50 भी भाजपा के पाले में आती। चलिए 5-on-5 फॉर द बीजेपी सुप्रेशन एट somewhere down the line, do you think that the Congress fell short? The Vidhan Sabha elections, the state elections, were an election for you to win at that point of time. And from there to come down to exactly what 2019 mirrored. आप उत्तराखंड की बात कर रही हैं, and I think it's only fair that we speak about Uttarakhand in a little bit of a more detail. आप 5 की 5 करिए, 5 में से हो सकता है 10 भी जीत जाए। अंकिता भंडारी का बस नाम याद कर लीजिए। अंकिता भंडारी वो लड़की थी जिसको जिस्म फरोशी में जबरदस्ती ढकेला गया, जिसकी हत्या की गई और उस होटल को ध्वस्त कर दिया गया। करने वाला कौन था? भारतीय जनता पार्टी के नेता का लड़का। क्या हुआ उसके खिलाफ, ये मैं जानना चाहती हूँ। अंकिता भंडारी पर आप बोलेंगे नहीं, महिला अपराध पर आप बोलेंगे नहीं, बेरोजगारी पर आप बोलेंगे नहीं, पकौड़े तलने की हिदायत देंगे, तेल कर देंगे। When did the Congress go to Uttarakhand to capitalize on all of this? Where have you been? What are the law enforcement agencies doing? मैं तो आपसे सिर्फ एक सवाल पूछना चाहती हूँ। What is the opposition doing? क्यों नहीं बुलडोजर चला आईटी के खिलाफ? क्यों नहीं बुलडोजर चला निकाला? Why is it that the voter of Uttarakhand is compelled to vote for the BJP? 100% एक चीज पर स्ट्राइक रेट है और वो है जुमलों पर। जुमलों पर अगर ये चुनाव लड़ेंगे तो 100% Do you believe this? There are also chants of Rahul right now echoing just before we're going to end it here. But what we are doing, we are building up. What you're looking at is a regional picture, region by region. From Uttar Pradesh, we are going to go into Punjab, we are going to go into Haryana, we are going to go into Bihar, we are going to go into West Bengal, we are going to go into Odisha, then we are going to focus on South and come back to Maharashtra. We are going to give you the picture region by region, which will build up to the national picture between 6 to 9 p.m. If India voted today as per the mood of the nation survey, where will it stand? All of that coming up, and if you catch the broadcast from now all the way down to 6 p.m. you'll have your national picture, viewers.